हेलो हेलो दोस्तों, मेरे पास एक जियो भारत का फ़ोन है। तो इसमें कान में कुछ सुनाई नहीं देता है। जब बात करता है कान में कुछ सुनाई नहीं देता है। तो चलो देखते हैं इसका फॉल्ट क्या है। पहले तो हम चालू करके देखें पहले। ये तो साइलेंस हुआ है, मोड एक्टिवेट किया मैंने। पहले इसमें देखेंगे गाना बज रहा है कि नहीं बज रहा है। इसमें जो रिंगटोन है उसको हम पहले इसको ये करेंगे, हम बजाएंगे। सेटिंग्स में चला जाएंगे, टूल्स है तो टूल्स है, सेटिंग्स कहाँ पर है? यहाँ पर सेटिंग्स है। तो साउंड ऑप्शन में जाके हमने रिंगटोन्स, देखिए कोई भी रिंगटोन में साउंड नहीं है। चलो इसको खोल लेते पहले। पहले स्विच ऑफ कर देते हैं। मैंने इस ग्रुप को खोल लिया पहले ही। इसको रिमूव करने के लिए पहले रिमूव करेंगे इसको। ये स्पीकर है, इसमें से ही दो साउंड निकलेगा, एक लास्ट स्पीकर, एक ईयर स्पीकर। तो ठीक है, देखते हैं। पहले पूरा फ़ोन को ओपन कर लेते हैं। मैंने खोल लिया। पहले इसको लाइन को टेस्ट करेंगे हम। उसके बाद स्पीकर को टेस्ट करेंगे। खोल लिया मैंने। पहले स्पीकर को चेक टेस्ट करेंगे हम। देखिए कोई भी स्पीकर को कोई रेस्पॉन्स नहीं है, कोई रेस्पॉन्स नहीं है। ठीक है, देखते हैं। पहले इसको हटा के देखते हैं यहाँ से काम बनता है कि नहीं बनता है। उसके बाद स्पीकर चेंज करेंगे हम। देखिए कोई भी रिस्पॉन्स नहीं है, मतलब स्पीकर कट गया। तो नया वाला हम एक स्पीकर ले लेंगे, मैं अपने रखा हूँ रेडी करके। तो इसको देखते हैं।
इसको टेस्ट करके देखते हैं। इसको चेक करके देखेंगे हम। देखो ये वाला सही है, ये वाला देखो ये वाला नहीं हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है। ये वाला सही है। ठीक है, तब काम करेंगे। अभी ये जो वायर है इसको हम लगा देंगे। सेल हो गया है कनेक्शन। दो कनेक्शन हो गया। अब इसको फिट करेंगे। ये नया फ़ोन है लेकिन स्पीकर कट गया। माइनस में माइनस, प्लस में प्लस हो गया मेरा कनेक्शन। अब इसको टेस्ट करेंगे हम फिटिंग करके। इसको फिटिंग कर लिया अच्छे से। फिटिंग करना आना चाहिए, अच्छे से फिटिंग करो भाई, नहीं तो के बदले एक खराब हो जाएगा। कर लिया। हो गया फिटिंग। अब इसमें इस तो फिर से निकल गया। बैटरी लगाएंगे, अब टेस्ट करेंगे इसको।
ये देखो साउंड आ गया। अब साउंड में चला जाएंगे, रिंगटोन में चला जाएंगे।